तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमारे पास ये MPG 2 सेट टॉप बॉक्स यहाँ पर है फ्री डिश वाला। तो दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है, इसमें से बिल्कुल भी ऑडियो नहीं आ रही है। और दोस्तों ऑडियो ना आने के और इसको जो है एकदम मैं आपको बेस्ट तरीका इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप बिना आईसी बदले और जो है बिना किसी कंपोनेंट्स को लगाए, बिना किसी पार्ट्स को बदले आप इसमें बेस्ट ऑडियो कैसे ला सकते हो, इसको कैसे आप जो है रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसी ही वीडियोस मिलती रहेंगी। तो गाइस चलिए अब बात करते हैं। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मैंने क्या किया है, ये इसमें डाटा जो मदरबोर्ड इसका लगा हुआ है डीडी फ्री डिश का जो कार्ड है, तो इसमें जो है देखिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले इसको कट कर लिया है। जो हमारे इनपुट देते हैं तो इसको मैंने कट कर लिया है। और जो आप कैपेसिटर देख रहे हो यहाँ पर ये हमारा वायर लगा हुआ है, तो यहाँ पर देखिए आपको मैं बता देता हूँ, ये हमने कट किया है 1K का रेजिस्टेंस लगा के एक तार से जंपर कर दिया है उस कैपेसिटर के पास। तो दोस्तों आपको भी इसी तरीके से करना है जैसा कि इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर इस कैपेसिटर के पास जंपर कर दिया है। और जो ये आईसी है दोस्तों, ये आईसी ख़राब होने के कारण ही हमारे सेट बॉक्स से ऑडियो इनपुट नहीं हो पाती है दोस्तों। तो इसी कारण से हमारा जो ऑडियो है, हमारा बेस्ट ऑडियो नहीं आ पाता है। तो हम क्या करेंगे, इस सोल्डरिंग आयरन की सहायता से इस आईसी को निकालेंगे दोस्तों। जो है आईसी ना निकालोगे फिर भी आपकी जो है ऑडियो आएगी, जो अभी मेरे सेट बॉक्स में हो चुका है। तो मुझे क्या करना है दोस्तों, मुझे इससे दोस्तों देखिए आपकी ऑडियो तो आएगी पर ऑडियो की क्वालिटी है थोड़ी कम हो जाएगी। आपको ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ाने पर इसकी ऑडियो नॉर्मल पे आएगी। तो दोस्तों ये देखिए 4558 की ये आईसी है, इसको मैं लगाऊंगा। तो मेरे पास ये पुराने कार्ड में थी तो मैं इसको इस पर लगाऊंगा। तो दोस्तों चलिए इसकी आईसी को निकालते हैं। इस आईसी का नंबर है 4558। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें एक कट हुआ है और इसी तरीके से उस आईसी में भी कट है, तो इसी तरीके से हम मिलाएंगे। देखिए ये है इसका पॉइंट दोस्तों इसमें दिया है। तो चलिए उस आईसी को निकालते हैं दोस्तों। अगर आप इस जंपर की तरह करोगे कनेक्शन फिर भी आपकी ऑडियो जो है अच्छी आएगी दोस्तों। पर जो है मैं इस 6283 वाले बोर्ड से इसमें इनपुट दे रहा हूँ, तो दोस्तों थोड़ी जो है मुझे हमिंग मिलती है इसमें, इसीलिए मैं इसको डायरेक्ट आईसी से लगाऊंगा। मैं अपने जो है आयरन को हीट पे करने के लिए रख देता हूँ और हीट होने के बाद इसकी आईसी को रिप्लेस करता हूँ। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसके पावर सप्लाई को भी अभी नहीं निकालूंगा। ये हमारे पास 6283 वाला ऑडियो बोर्ड है, इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी दोस्तों। यहाँ पर मैं इसमें कैसे सेट करते हैं 6283 का बोर्ड, इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तो जल्दी से उस वीडियो को भी देख लेना अगर आपको भी 6283 बोर्ड लगाना है। तो हम इसको जो है ओपन कर लेते हैं। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर से कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना दोस्तों, क्योंकि आपको ऐसी ही टेक्निकल वीडियोस इस चैनल पर मिलती रहेंगी। तो देखिए हमने इस आईसी को निकाल दिया है। किस तरीके से निकाला है दोस्तों, आपको यूट्यूब पर ऐसी बहुत वीडियो मिल जाएंगी इस SMD आईसी को सोल्डरिंग आयरन से निकालने की। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। और दोस्तों देखिए यहाँ पर एक भी प्रिंट जो है हमारा नहीं टूटा है और कितनी अच्छी तरीके से हमने निकाल दिया। इसको लगाएंगे हमारा बोर्ड सही हो जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।